क्या कभी आपने ऑब्जर्व किया है कि जब आप सोते हो तो आपको छींक नहीं आती? वेल, अगर आप सोच रहे हो कि क्यों, तो मैं इसका रीज़न बता देता हूँ। हमें पहले ये समझना पड़ेगा कि एक इंसान को छींक क्यों आती है। हमारी नाक में होता है नोजल पैसेज, जिसमें अगर कोई इरिटेशनल पार्टिकल घुस जाता है तो हमारे ब्रेन को सिग्नल जाता है, जिससे वो एक एयर प्रेशर बना के हमारे नोजल पैसेज से वो इरिटेशनल पार्टिकल हटा देता है एक एयर प्रेशर के थ्रू। एंड इसमें लगभग 100 मीटर पर सेकेंड की एयर प्रेशर की स्पीड होती है। हम जब सोते हैं तो हमारी बॉडी एक फिनोमिना एक्सपीरियंस करती है जिसे कहा जाता है मसल एटोनिया। एकदम सिंपल से बता रहा हूँ, जब हम सोते हैं तो हमारी इनवॉलेंट्री मसल्स जो होती है वो रेस्ट पोजीशन में चली जाती है, जिससे हमें छींक नहीं हो पाती। डीप स्लीप में छींक नहीं आती। अगर आप लाइट स्लीप में आ गए तो आपको छींक आती है। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिएगा। सब्सक्राइब।